बेबी को हम स्विमिंग करवाएंगे, आपको दिखाएंगे। देखेंगे कितनी तेजी से चावल खा रहे हैं। मैं देसी मिक्स आस्ता आस्ता करके बढ़ा रहे हैं। जैसे ये फीड खाएंगे इनको स्विमिंग करवाएंगे। वीडियो पूरी देखना, आपको बाकी के पेट भी दिखाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हम सब ठीक होंगे। वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू व्लॉग। ये सब बच्चे एक ही दिन अंडे में से निकले हैं। हमने इनमें से 3 छोटे हैं, 3 बड़े हैं। मुझे समझ नहीं आ रही, जिस भाई को पता है वो कमेंट में बताएं। देखिए कितने क्यूट क्यूट चिक्स और डक बेबी हैं। हमारे डक बेबी ने फीड कर लिया, अब इनको स्विम करवाते हैं। आज पानी ज़्यादा ठंडा है, इसलिए ये पानी में नहीं रह रहा। देखिए कितनी खूबसूरत है। देखिए कितने अच्छे से स्विम कर लेते हैं। हमें इनको स्विम करवानी भी नहीं पड़ती, ये खुद ही स्विम कर लेते हैं। मैं बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ। मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर देना। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये मेल है, ये फीमेल है। हर दफ़ा जब भी हम इंक्यूबेटर में से डक और हैंस के एग हैच करवाते हैं ना, उनमें से ये 2 डक बेबी होते हैं, एक मेल होता है और एक फीमेल होती है। इनमें हर दफ़ा एक मेल ही होता है। ये देखिए हमारे जॉन से 2 मंथ के चिक्स हैं, कितने बड़े हो गए हैं। अब आपको हम अपने खूबसूरत रैबिट के बेबी दिखाता हूँ। ये हमारे पहले के रैबिट के बेबी थे, उनसे भी पहले दूसरे रैबिट के बेबी हैं ये। और ये सबसे लास्ट में हुआ है। देखिए कितना क्यूट है। हमारे पेट हाउस का मिनी रैबिट है। हमने अपने पेट्स को फीड डाल दिया। देखना कितनी तेजी से ये अपनी फीड खाते हैं। मेरा छोटा भाई है, खरगोश बेचारा भी कह रहा है कि मैं किसके हाथ में आ गया हूँ, वो नीचे फेंक। उम्मीद करता हूँ आपको हमारा आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे और जितना हो सके शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।